बिजनेस में सबसे मेन चीज होती है बिजनेस की लोकेशन। और हमारा आज का बिजनेस जो है वो एक प्राइम लोकेशन पर है। ये नॉर्दर्न वर्जीनिया में है और ये हलाल फ्राइड चिकन का बिजनेस है। ये रेस्टोरेंट नियर बाय वॉशिंगटन डीसी है और इसके 2.5 माइल रेडियस के अंदर 2200 अपार्टमेंट, बोइंग का ऑफिस, अमेजोन का ऑफिस, 3 यूनिवर्सिटीज, रेगन एयरपोर्ट जो है इसके रेडियस के अंदर आते हैं। और इसके 2.5 माइल के रेडियस के अंदर कोई और हॉट फ्राइड चिकन की लोकेशन भी नहीं है। इसकी आस्किंग प्राइस $3.5 लाख है और इसका रेंट $9,600 है। इसकी मंथली रेट 65 to 75 थाउजेंड है और इसके नेट ऑपरेटिंग 12 से 15 हज़ार डॉलर है। आप ये बिजनेस भी ले सकते हैं और इस बिजनेस की बेस के ऊपर आप E2 इन्वेस्टमेंट वीजा की पिटीशन भी फाइल कर सकते हैं। तो इसकी प्राइम लोकेशन आपको अट्रैक्ट करेगी और हम जो बता रहे हैं आप खुद जाके भी इस लोकेशन की ड्यू डिलिजेंस कर सकते हैं। मेथड निहायत ही आसान है। नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट साइन करें, प्रूफ ऑफ फंड्स दिखाए हमें, तो हम आपको ये नॉर्दर्न वर्जीनिया के सबसे हाईएस्ट ग्रॉस करने वाला फास्ट फूड का बिजनेस दिलवा सकते हैं। LOI सबमिट करें और ये हाईएस्ट ग्रॉस करने वाला हलाल रेस्टोरेंट हमसे हासिल करें।